तो ये हमारे यूट्यूब चैनल सुखराज मशीनरी, नानकना मशीनरी, अनमोल मशीनरी, गुरकीरत मशीनरी में आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं आज एक नया बिजनेस जो आपको मैं बताने जा रहा हूँ, ये CNC रोटर मशीन है। CNC रोटर मशीन ये है कि इसमें डिज़ाइन जो है इजीली बन जाते हैं, कोई भी डिज़ाइन है। इसमें हर टाइप का ऑल इन वन मशीन है। ऑल इन वन का मतलब होता है कि कोई भी प्रोडक्ट पे आप डिज़ाइन बना सकते हो। हर कोई भी प्रोडक्ट है, आप लकड़ी हो, चाहे स्टील हो, लोहा हो, एल्युमिनियम हो, कॉपर हो, या कोई आपका मार्बल हो, या ग्रेनाइट हो, कोई भी डिज़ाइन है ना आपका, कोई भी मेटल है, हर मेटल के ऊपर आप डिज़ाइन बना सकते हो और उसका मतलब अच्छी खासी आप कमाई कर सकते हो। और ये बिज़नेस को स्टार्ट करना बहुत ईजीली है। ये घर में आप मशीन लगा सकते हो या कोई शॉप में लगा सकते हो। इसमें ज़्यादा कोई ज़्यादा जगह की ज़रूरत नहीं है, बिजली की भी ज़्यादा कोई है नहीं है। घर की लाइट में चल जाती है, 3 फेस में भी चल जाती है। और ये एक रूम जो है 10 बाय 10 का रूम है, उसमें आप काम स्टार्ट कर सकते हो। 10 बाय 10 का एक घर में रूम होता है, उसमें स्टार्ट कर सकते हो। बाकी ये मशीन जो है बहुत ईजिली है, चलाना बहुत सौखा है, आदमी 2-3 दिन में सीख जाता है काम। बाकी जो डिज़ाइन है इसमें हर टाइप का डिज़ाइन, ऑल इन वन जो डिज़ाइन है, सभी हर टाइप का डिज़ाइन बन जाता है। ये दोस्तों, ये आजकल बिजनेस में कोई भी बिजनेस है उसमें डिज़ाइन की ही वैल्यू है। कोई भी डिज़ाइन है, हर टाइप का डिज़ाइन किसी ना किसी मार्केट में डिज़ाइन में हर कोई मशीनरी है, कोई घर है, कोई मॉल है, जहाँ कुछ भी आपका फर्नीचर है। फर्नीचर की हमारे देश में बहुत बड़ी मार्केट है, बहुत बड़ी मंडी है इसकी हमारे देश में, इंडिया में। इस मशीन में लगा के फर्नीचर की कोई भी डिज़ाइन बना सकते हो और ख़ुद फर्नीचर भी बना सकते हो। उसमें जो डिज़ाइनिंग है, हर तरह की फर्नीचर का अलग अलग डिज़ाइन, नए नए लेटेस्ट डिज़ाइन हर बना सकते हो। गेट ग्रिल है, गेट है, आप बारियाँ हैं, खिड़कियाँ हैं, घर के दरवाजे, मेन दरवाज़ा है, कुछ अंदर घर के अंदर हर चीज़ जो आर्किटेक्ट आज हर रूम में कोई ना कोई डिज़ाइनिंग देते हैं। कोई रूम में जो भी डिज़ाइनिंग करना है, गेट में या कहीं भी करना है, हर डिज़ाइनिंग इसमें हो जाता है। कस्टमर खुद अपना मटेरियल लेके आता है और आप उसको ऊपर प्रति घंटे के हिसाब से चार्ज कर सकते हो या स्क्वायर फुट से भी चार्ज करते हैं। मटेरियल के हिसाब से कौन सा मटेरियल है उस हिसाब से चार्ज करते हैं। 2000 रुपये प्रति घंटे से लेके आप 4000 रुपये प्रति घंटे के हिसाब से चार्ज कर सकते हो, या स्क्वायर फुट के हिसाब से भी आप उसका निकाल के उसके अंदाजन इतना पैसा लूँगा एक शीट का, वो भी आप ले सकते हो। बाकी ये काम करना बहुत इजीली है ये। बाकी ये मैं बता रहा हूँ कि इसमें मतलब जो टूल है या कुछ भी है, टूल भी सारे हम प्रोवाइड करते हैं। इसमें 25 टाइप का टूल है। इसमें मशीन हैवी ड्यूटी स्ट्रक्चर बना हुआ है। इसमें 8 इंच का पाइप लगा हुआ है, 10 mm की पाइप हमने लगाया हुआ है। उसमें जो गाइड है, ये देखिए, मैं साथ साथ में अब जो डिज़ाइन है, वीडियो है, साथ साथ में दिखा रहा हूँ, उसमें भी देखते जाओ। आप जो भी डिज़ाइन बनेगा वो भी मैं दिखा रहा हूँ, कितने कितने डिज़ाइन, कौन सी मेटल के कितना डिज़ाइन बन रहा है, वो भी आपको दिखा रहा हूँ मैं सारा कुछ। इसमें जो गाइड है ऊपर लाइनर गाइड वे है, वो हाईवन का 20 mm का हमने वो भी लगाया हुआ है। और इसमें जो स्पिंडल है वो मतलब जो स्पिंडल है वो जापानी है और जापान का है, और जो ये हाईवन गाइडवे है वो जर्मन की है, पूरी जर्मनी है। बहुत बढ़िया मटेरियल गाइड, जो गाइडवे है या स्पिंडल है वो बहुत बढ़िया कंपनी का अच्छा लगा हुआ है। और ये सिंगल फेस में भी स्पिंडल चल जाता है और 3 फेस में भी चल जाता है। आप जो भी मशीन लेना चाहो पहले बता दो, सिंगल फेस लेनी है या 3 फेस लेनी है, वही डिज़ाइन हम करके दे देते हैं। बाकी इस मशीन में जो डिज़ाइन है, मतलब डिज़ाइन की ही वैल्यू है। पहले जो डिज़ाइन बनते थे पहले हाथ से बनाते थे कारीगर, जो है हाथ से, उसमें बहुत सारी लेबर पड़ती थी, बहुत कॉस्टली पड़ते थे डिज़ाइन जो हाथ से बनाते थे। फर्नीचर में डिज़ाइन, कोई भी डिज़ाइन हाथ से कारागरी से बनाते थे। अभी ये सारा डिज़ाइन जो है वो मशीनरी से हो जाता है, CNC रोटर से हो जाता है। कोई भी डिज़ाइन बहुत ईजिली कम टाइम में वो बन जाता है। इसमें जो सॉफ्टवेयर होता है वो भी हम देते हैं साथ में। आप कंप्यूटर में कोई भी डिज़ाइन निकालो, वो डिज़ाइन पेन ड्राइव में डालो, वो मशीन में पेन ड्राइव लगाओ, वही डिज़ाइन मशीन जो है कंप्यूटर में, वही डिज़ाइन जो है CNC रोटर में आपका वही डिज़ाइन बन जाएगा। आप कस्टमर जो भी डिज़ाइन बोलता है, कोई भी डिज़ाइन कस्टमर लेके आता है, मेरा ये डिज़ाइन चाहिए, वो सारा कुछ बन जाता है। और MDF बोर्ड है, कुछ भी है, वो जो जैसे सीढ़ियों के बाहर MDF बोर्ड लगता है, घर के बाहर बहुत सारे डिज़ाइन
MDF बोर्ड के लगते हैं, और जो मतलब गेटों के ऊपर ये स्टेनलेस स्टील की चादरें लगती हैं, कुछ कॉपर की है, ग्रेनाइट के घर के बाहर जो ग्रेनाइट में पत्थर में आपका नाम एड्रेस लिखा होता है, नेम प्लेट लगती है घर के बाहर पत्थर में, वो भी बन जाती है। बहुत सारे हर टाइप का जो भी दुनिया का डिज़ाइन है, इंडिया में कोई भी डिज़ाइन है वो हर टाइप का डिज़ाइन आपका बन जाना है इसमें, और अच्छी खासी कमाई इसमें बन जानी है। मैं इसकी प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो है उसके बारे में बता रहा हूँ अभी मैं, कि इसमें कितना मुनाफा आप कमा सकते हो। ये मशीन का बहुत अच्छा बढ़िया काम है, इसमें बहुत ज़्यादा मशीनें नहीं लगी हुई है, कम मशीनें मार्केट में अभी लगी हुई है। जो लोगों ने पहले लगाई हुई है 24-24 घंटे मशीनें चला रहे हैं, और ये आप पहले लगा लोगे तो अच्छा खासा बिजनेस ये चल जाता है। मतलब बहुत कम मशीनें लगी हैं, आप 12-14 घंटे 16 घंटे चला के अच्छा खासा प्रॉफिट कमा लोगे, क्योंकि अभी मार्केट में बहुत कम मशीनें लगी हुई है। पहले मशीन लगाओगे तो पहले आप खासा आपका बिजनेस बहुत जल्दी चल जाएगा। और इसके प्रोजेक्ट रिपोर्ट के बारे में बता रहा हूँ मैं अभी। ये देखिए कि जेकर आप, मैं मिनिमम कम से कम बता रहा हूँ, जब आपकी डेली मशीन पहले लिया आपने, आप अभी आपकी मार्केट अभी कम है, डेली आप 5 घंटे मशीन चला रहे हो, 2,000 रुपया पर घंटे के हिसाब से आप इसका चार्ज मान लो मैं कर रहा हूँ। डेली आपका 5 घंटे मशीन चलाया, 10,000 रुपया डेली आ गया आपका। 10,000 डेली का मतलब कि महीने का 3 लाख रुपये आपने कमा लिया। उसमें एक आपने लेबर रखा है कि आदमी के लेबर चाहिए, और बिजली का खर्चा, और कोई खर्चा नहीं इसमें लेबर है, मान लो बिजली लेबर जो है आपका 12-13 हज़ार रुपया है, 15 हज़ार रुपये में बढ़िया स्किल्ड आदमी मिल जाता है। मान लो 12-13 हज़ार रुपये आदमी ले रहा है, 5 हज़ार रुपया बिजली का लगा लो, 18 हज़ार रुपया महीने का खर्चा आएगा। आप ये 2,000 रुपया 10,000 डेली कमा रहे थे, 3 लाख महीने का हो गया, उसमें 20,000 रुपया निकाल दो उसका, लेबर का और बिजली का, और 20,000 निकाल दिया तो कम से कम 2,80,000 रुपया आपने अर्निंग कर लिया। कोई मतलब ज़्यादा कोई मेहनत नहीं है, कुछ नहीं है काम। और उसके आगे जेकर आप मशीन जो 8 घंटे चलाते हो, जेकर ये देखो दोस्तों, मैं अभी बता रहा हूँ कि जेकर मशीन पहले 5 घंटे की मैं कैलकुलेशन बताया, अभी मैं 8 घंटे की बता रहा हूँ। ये 8 घंटे जेकर डेली मशीन चलाते हो तो 8 घंटे का मतलब है कि जेकर आप 2,000 रुपया प्रति घंटे के हिसाब से ले रहे हो, तो 8 घंटे में आपका डेली 16,000 रुपया हो गया। 16,000 का मतलब है कि महीने का आपका 4,80,000 रुपया अर्निंग कर लिया। उसमें बिजली खर्चा जो भी डाल के 20,000 25,000 निकाल दो, 30,000 भी निकाल लो, फिर भी आपका 4.5 लाख रुपया आपने अर्निंग कर लिया। ये इसकी प्रोजेक्ट रिपोर्ट का मैं आपको बता रहा हूँ। अच्छा दोस्तों, मैं ये भी बता रहा हूँ कि ये देखिए, कस्टमर ने मटीरियल अपना लेके आना है, मटीरियल उसने वापस ले जाना है, अपने लेबर लेनी है। जेकर जो मतलब बहुत सारे लोगों ने मशीन लगाई हुई है, बोल रहे हैं कि इतना काम है कि हम 24-24 घंटे मशीनें चला रहे हैं, जिसने एक मशीन लगाया उसने और हमको ऑर्डर दे दिया, 2-2 3-3 मशीनें लगा ली उन्होंने। ये अब जेकर 12 घंटे मशीन चलाते हो तो मैं उसकी कैलकुलेशन बता रहा हूँ, प्रोजेक्ट रिपोर्ट। ये देखो 12 घंटे चला रहे हो तो ये आप ये 2,000 रुपया प्रति घंटे का है, और डेली आपका 24,000 हो गया, और महीने का ये आपका 7,20,000 रुपया हो जाता है। 7,20,000 में से ये बिजली लेबर आप निकाल लो, 30,000 35,000 40,000 भी निकाल दो, तो फिर भी आप तकरीबन ये देखो 6.5 लाख पौने 7 लाख रुपया आप ईजिली महीने का कमा रहे हो। मतलब अच्छा खासा बिजनेस है। मशीन का जो पैसा लगा रहे हो, इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, 2-4-6 महीने में आपकी मशीन फ्री हो जाती है। 2-4 महीने में आप मतलब उसमें अच्छा खासा बिजनेस करके अच्छा खासा प्रॉफिट जो है आप कमा सकते हो। ये अच्छा बिजनेस है। ये दोस्तों हमारी वीडियो जो है आप देखते रहा करो, और आगे जो है शेयर करते रहा करो। आगे जो भी आपके पास जो व्हाट्सएप में जो आपका है, उसमें आगे व्हाट्सएप में आपके दोस्त है, फ्रेंड है, उसको भेजते रहा करो, क्योंकि उसमें आगे जो भेजोगे किसी न किसी को बिजनेस का पता चलेगा, और कोई ना कोई आदमी बिजनेस करेगा तो उसका भला ही होएगा। दोस्तों, ये मैं जो बता रहा था आपको, ये तो मैं कैलकुलेशन आपको बता दिया सारा कुछ। प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो थी, जो कि मार्केट में आप उसमें अपना लेके आएगा मटेरियल, उसमें डिजाइनिंग कर दिया या कुछ और है। खुद अपना भी जो प्रोडक्ट बना सकते हो। इसमें ऐसा है कि खुद अपना मटेरियल लेके वो कोई भी डिजाइनिंग करके, कस्टमर आता है वो रेडीमेड लेके भी चला जाता है, जो डिजाइनिंग बना होता है वो भी है। लेकिन आज के युग में ये देखो, इंडिया में बहुत सारा फर्नीचर का बड़ी मार्केट है, और बहुत सारा फर्नीचर इधर बन के एक्सपोर्ट होता है। बहुत फर्नीचर इधर एक्सपोर्ट हो रहा है आजकल। एक्सपोर्ट में ये देखो आप, आजकल स्टील का फर्नीचर बन रहा है, कुछ और बन रहा है, कुछ गोल्डन कलर का है, कुछ है, बहुत सारे डिजाइन आजकल आ गए हैं।
टेबल बन रहा है, सोफे बन रहे हैं, बेड बन रहे हैं, कुछ और बहुत सारा जो डिजाइनिंग आप 2-4 मशीनें ऐड ऑन करके और उसमें फर्नीचर की बहुत सारी आइटमें बना सकते हो, बहुत सारी आइटम बना सकते हो, झूमर बना सकते हो, कुछ और बना सकते हो, कुछ बहुत सारा सामान जो है इसमें डिजाइन कर सकते हो। वो बना के अपनी प्रोडक्ट बना के भी आप सेल कर सकते हो, एक्सपोर्ट कर सकते हो। बहुत बड़ी बड़ी फैक्ट्री है आजकल, एक्सपोर्ट वाली फैक्ट्री ने ये मशीनें लगा ली है, एक्सपोर्ट कर रहे हैं फर्नीचर बना के, कुछ और बहुत सारा मटेरियल जो है इसमें बन जाता है। जो इसमें कई टाइप का जो डिज़ाइन है, कई आइटम है, कई प्रोडक्ट है, जिसमें डिजाइनिंग करके बना के आप एक्सपोर्ट कर सकते हो और इंडिया में भी बेच सकते हो। और ये अच्छा खासा बिजनेस है। और हमारी वीडियो जो है ये शुरू से लेके आखिर तक देखा करो, और जो आपके व्हाट्सएप में कोई भी ग्रुप है आगे उसमें शेयर करते रहा करो। और शेयर करोगे तो हमारी वीडियो के कुछ व्यू भी जाएंगे, और हमारी वीडियो को और हमारे चैनल को जो है सब्सक्राइबर कराओ और लाइक करो, उसमें सब्सक्राइब करो, लाइक करो। और जो हमारी वीडियो है उसके अंत तक देखा करो, और आपको नई नई वीडियो जो आती है उसकी नए नए बिजनेस जो आता है उसकी जानकारी हम देते रहेंगे। धन्यवाद, थैंक्स।